एक लड़की चाहे दिन में कितनी ही बिजी क्यों ना रहती हो, लेकिन इतना सा वक्त तो होगा ना उसके पास कि वो कॉल करके तुम्हें ये कह सके कि हेलो, आज मैं बिजी हूं, आज मैं तुमसे बात नहीं कर पाऊंगी, सो प्लीज अपना ध्यान रखना, खाना खा लेना और मुझे याद करते रहना। आई लव यू, आई मिस यू, प्लीज आज मैं तुमसे बात नहीं कर पाऊंगी। 11.5 सेकंड। इससे भी ज्यादा वक्त लगता है एक लड़की को अपने पर्स से लिपस्टिक निकाल कर होठों पे लगाने के लिए, और तुम्हें लगता है वो बिजी थी। मुझे खोने के बाद